बस करना है स्प्लिट एसी। सारी कंडीशन चेक करो की कंडीशन हुई है एसी दी। तो जी आइस मेल्ट हो गई है, गैस प्रेशर 40, ठीक है। एसी सर्विस करना है स्प्लिट एसी रिमूव करते हैं तो फिर तुहानूं दसदे हैं, ठीक है। एसी रिमूव करना, सर्विस करते हैं, फिट करते हैं, नाल नाल तुहानूं दिखाने हैं, ठीक है। एसी तो पानी गिर रहा वा, चेक करो, तो गंदा भी बहुत ज़्यादा होया वा। निकाल के सर्विस करना वा, टांके रिमूव करने हैं, फिर तुहानूं मिलते हैं, ठीक है। हाँ जी नाजरीन, आउटडोर देखिए कितने आउटडोर लगा है। गैस चेक की थी आप, गैस घट आ, सुपर जनरल एसी है, मास्टर सर्विस करनी है, ठीक है। तो ठीक है, तुहानूं मिलते हैं, दिखाने हैं, खोलते हैं, मशीन ला लीए, क्योंकि मैं कल्ला ही हाँ, मेरे नाल कोई बंदा नहीं, कल्ले ही काम करने वाले आप। मशीन फिट करके फिर तुहानूं मिलते हैं, ठीक है। पंप चालू हो गया अपना, हूँ जरा पानी मूनी मार लीए, फिर मिलते हैं तुहानूं, ठीक है। तो सारी कंडीशन चेक करो की कंडीशन हुई है एसी दी। इन्होंने कैमिकल पा के मशीन के नाल, वो अपनी मशीन लगी है, ठीक है। कैमिकल पा के सर्विस करते हैं तो फिर तुहानूं मिलते हैं, ठीक है। हम फिर अपना ख्याल रखो।
तो जी आइस मेल्ट हो गई है। गैस प्रेशर 40, ठीक है, 40 हो गया गैस का प्रेशर। तो जी नाज़रीन इसी हो गया बिल्कुल ओके हो गया।